नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम वंश है। वीडियो में सीधा जाएगा। रेडगेयर कंपनी रिसेंटली एक गेमिंग आरजीबी कीबोर्ड को लॉन्च कर दिया। उसको मॉडल नाम रेडगेयर MT02 कीबोर्ड। इसी तरह पैकेजिंग आया अमेज़ॉन से। इतने अच्छे तरह पैकेजिंग कर दिया का सेलर का नाम अपेरियो रिटेल प्राइवेट लिमिटेड। सो डब्बा खोलकर पैकेजिंग एंड प्रोडक्ट की क्वालिटी देखेगा। अभी मैं तो अमेज़ॉन का डब्बा खोल दिया। इंटरनली ऐसे तरह कंपनी का पैकेजिंग हुआ। ये तो साइड व्यूज़ ऐसे तरह होता। ओके, टॉप व्यू ऐसे तरह हुआ। इसका कीबोर्ड का मेन फीचर्स इधर मेंशन कर दिया। बॉटम साइड है ऐसे तरह होता। कंपनी का कीबोर्ड आउटलुक इधर, फीचर्स है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है, इधर प्राइस भी है। प्राइस है 1999 रुपीज़ का मेंशन कर दिया, बट अमेज़ॉन में इनाग्रल ऑफ़र के लिए थोड़ा बहुत कम रुपया में सेल कर रहा है। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, उसका चेक कर। आपको पसंद है तो ये तो कीबोर्ड परचेस कर लो भाई। अभी ओपन करेगा इस प्रोडक्ट को। दोस्तों, इंटरनल पैकेजिंग ऐसे तरह होता है। इसका एक चेंजेबल नॉब में दिया, डिफ़ॉल्टली सिल्वर कलर भी दिया। ये पैकेजिंग पे खोलकर फाइनल आउटलुक देखेगा। दोस्तों, फुल बॉक्स खोलने के बाद प्रोडक्ट ऐसे तरह होते हैं। प्योर ब्लैक एंड कलर लुक्स यार, विथ क्लासी लाइन फिनिशिंग। ये तो फिनिशिंग आएगा तो प्रीमियम लुक आते हैं कीबोर्ड को। इसमें एक पसंद नहीं आया मुझको कि वो क्या है, तो RGB लाइट्स होते तो इसको कीबोर्ड का वैल्यू है, नहीं है तो नो वैल्यू है, क्योंकि अल्फ़ाबेट्स नहीं दिखा जा रहे हैं विदाउट RGB। ओके, सो गाइस, इसमें ये नॉब कंट्रोल है ना, ये तो बेस्ट फीचर है। इसी नॉब से आप लाइट्स कंट्रोल करेगा, वॉल्यूम भी कंट्रोल करेगा। आप कनेक्ट करने के बाद तुमको एक ही क्लैरिटी आएगा। ओके, सो फ्रंट लुक ऐसे होते हैं, बैक लुक ऐसे होते हैं। ये तो रबर ग्रिपिंग दिया, ग्रिपिंग के लिए। ये इंक्लाइंड क्लैंपिंग भी दिया। ओके, कुछ लोग पूछेगा ना, ये तो क्लैंप उसके वो यूज़ हो जाएगा। सो गैस, इसको कनेक्ट करने के बाद फाइनल लुक ऑफ द प्रोडक्ट अभी देखेगा। ये मेरी ओल्ड कीबोर्ड, ये मेरे न्यू वन से अभी चेंज करेगा। होप ये RGB लाइटिंग पसंद आया तुमको। अभी ये नॉब के बारे में जाएगा। इसमें 3 ब्राइटनेस लेवल्स है, 1 2 3, ऐसे तरह 3 ऑप्शंस आते हैं। ये तो ब्राइटनेस ये नॉब से सेटिंग करते हैं। अभी एक ही टाइम प्रेस करेगा तो अब वॉल्यूम कंट्रोल बटन में जाएगा। अभी देखो भाई, मैं कंट्रोल करूँगा, उधर मीडिया का वॉल्यूम बटन कंट्रोल आता है। देखो इसी तरह। ओके, इसी तरह कंट्रोल हो जाएगा। अभी तुम फिर RGB को जाने के लिए फिर एक ही टाइम प्रेस करो, ये RGB का कंट्रोल में आएगा। इसी तरह ये है, अच्छे फीचर है कीबोर्ड में, मुझको भी पसंद बहुत आया। ओके दोस्तों, ओवरऑल एंड फाइनली आई लव दिस कीबोर्ड यार। गेमिंग कीबोर्ड विच RGB मिक्सड लाइट सेटिंग्स विथ नॉब कंट्रोल, वो सब एक बजट में है, वो रेडगेयर का ब्रांड में। ओके, कोई चिंता मत नहीं करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ले लो यार, ऑर्डर कर लो, सो जाओ, प्रोडक्ट आने के बाद कनेक्ट करो, एंजॉय करो, क्योंकि ये तो स्टाइलिश कीबोर्ड एट बजट सेगमेंट। ओके, सो गाइस, प्लीज मेक ए नोट दैट आई एम फ्रॉम आंध्र प्रदेश। हियर Telugu is regional language. I can't able to speak Hindi fluently, but I'm trying my best to get it deliver some of the videos to you or north zone. Okay, so guys, super product,
enjoy. Okay, that's it regarding to this video. If you have any doubts, comment in the comment section. I will surely give reply to everybody. Okay, bye.